दोस्तों क्या हो जब रेल की पटरी टूट जाए। दोस्तों उससे भी बड़ा सवाल तो ये है कि अगर रेल की पटरी टूट जाए तो उसे कैसे जोड़ा जाए, क्या वेल्डिंग करके? जी नहीं दोस्तों, इन्हीं सवालों के जवाब आज हम इस वीडियो में आपको देंगे। दरअसल दोस्तों रेल की पटरी को जोड़ने के लिए एक कंटेनर की जरूरत होती है जिसकी थर्मल कैपेसिटी बहुत ही हाई हो, और फिर उसके बाद उस कंटेनर में कुछ रिएक्टिव मेटल्स डाले जाते हैं जिससे वो रिएक्ट होके वो इतने गर्म हो जाते हैं कि वो रेल की पटरी को पिघला देते हैं, और इसी चीज को यूज करके पटरी को जोड़ा जाता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ इसकी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।